दार्क लिप्स से परिशान है तो जरूर आजमाएं ये पांच फूड्स हर लड़की की चाहत होती है कि उसके होट गुलाबी, नर्म और चमकदार हो गुलाब की पंखडियों जैसे होट पाने की इच्छा तो हर लड़की की होती है लेकिन अगर होट वेजान और काले दिखने लगें तो ये भी साफ है कि इसे हेल्दी नहीं कहा जा सकता आप कितनी भी लिप्स्टिक या बाम लगा लें उसे होटो की नैश्रल ब्यूटी हासिल नहीं की जा सकती पिंक लिप्स के लिए आपको प्राकर्टिक तरीके ही अपनाने होंगे अगर आपके भी लिप्स डार्क हो गए हैं तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है इस वीडियो में हम आपको ऐसे पांच फूर्ट के बारे में बताएंगे जो की होट के कालेपन को कम करके गुलाब की पंखुडी जैसे बना देंगे तो आए जानते हैं कौन से हैं वो टिप्स शेहत शेहत के अंगिनत फाइदे होते हैं होटो को मुलाइम और चमकदार बनाने वाले इसके गुण के बारे में काफी लोग अब तक नहीं जानते सोने से पहले हर रात को आप अपने होटो पर शेहर लगाएं और इसके बाद उसे सूखने दें हैसा करने से होटो का काला पंद दूर हो जाएगा ग्रीन टी इसका है कि आप अपने लिए ग्रीन टी बनाने के बाद टी बैग को ठंडा होने के लिए अलग रख दें जब यह रूम टेंपरेचर पर आ जाए तो टी बैग को अपने होटो पर अपलाई करें यह सूखे और पपड़िदार होटो को नाजुक बनाने के लिए सबसे बहतर उपाई है तमाटर लाग तमाटर में एक शक्तिशाली एंटी ओक्सिडेंट सेलिनियम भरपूर मातरा में होता है जो कि आपके स्किन डैमेज को बचा सकता है इसको आप अपने फ्रूट डाइट में शामिल कर सकते हैं और इसका पेस्ट बना कर अपने होटो पर लगा सकते हैं नारियल तेल नारियल का तेल केवल त्वचा को मॉस्चुराइज नहीं करता बलकि इसे नरम भी बनाता है आप सोने से पहले रोज़ाना अपने होटो पर नारियल का तेल अप्लाई कर सकते हैं इससे आपके होट नरम और मुलायम हो जाएंगे नीमू में त्वचा की रंगत में निखार लाने के घुड़ होते हैं और ये आपके काले होटो को भी उनकी पुरानी रंगत लोटाने में सक्षम है नीमू का रसनी चोड़ कर उसे अपने होटो पर लगाएं और इसे रात भर ऐसे ही रहने दें सुबा इसको धोलें कुछ दिनों तक ऐसा करने पर आपको फर्क खुद बखुद नजर आएगा हमारा ये वीडियो देखकर आपको भी पता चल गया होगा कि अब आप भी डार्क लिप्स को कैसे बना सकते हैं पिंक लिप्स